बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट फेब्रुआरी अधारू प्रबल तताइब तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइब आकाशरू खसब निआ वर्षा एपटे दिन में खरा रात्रि ठंडा 2 दिन पर शीत हो गाय आउसपटे डराऊँची लघुचाप पुणी राज्य में होईपारे प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती आजिर ताजा खबर तेज या संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुचंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखितांतु तेबे दिन में खरा रात्रि ठंडा राज्य में सर्वनिम्न तापमात्रा कमुवा बेले सर्वाधिक तापमात्रा वृद्धि पाउछि राति और सकाळे विभिन्न अंचल में शीतर प्रकोप कमुछि एवं दिन में सर्वाधिक तापमात्रा वृद्धि जोगु ताती बढ़ुछि फेब्रुआरी प्रथम सप्ताह सर्वाधिक तापमात्रा 34 डिग्री टपिलाणी आगु मार्च एप्रिल एवं मे मास बाकी रही तेज मंगलवार सर्वाधिक तापमात्रा भुवनेश्वर में 34.4 डिग्री रेकर्ड होता बेले अनुगुल में 34.1 डिग्री नयगढ़ में एवं मालकानगिरी 34 डिग्री रही तेज सर्वनिम्न तापमात्रा प्राय अंचल में बढ़ी पुरी में सर्वनिम्न तापमात्रा 21.5 डिग्री छुईवा बेले सबुठु कम जी उदयगिरी में 6.5 डिग्री फुलबाणी में 8.5 डिग्री सुंदरगढ़ और राउरकेला में 11 डिग्री लेखाएं रही तेज आसंता 5 दिन पर्यंत रात्र तापमात्रा में विशेष परिवर्तन होबार संभावना नथिबा पानीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। आज बढ़ दिन तापमात्रा फल राज्य में धीरे धीरे शीत कम गतकाली बौद्ध में सर्वाधिक तापमात्रा 34 डिग्री रेकर्ड कर तेज भुवनेश्वर में 33.5 अनुगुल में 33.7 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर झारसुगुड़ा मालकानगिरी और नयगढ़ में तापमात्रा 33 डिग्री रेकर्ड होउछे आगकू एसबू स्थान में 35 डिग्री छुईबार संभावना रही एवं राति में प्रबल शीत दिन में प्रचंड खरा गतकाली राति में झारसुगुड़ा कंधमाल और सुंदरगढ़ जिले में प्रबल शीत लहरी प्रभावित होता देखा सेठारे दिन तापमात्रा अधिक रहिबा सह टाण खरा होउछि राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा जी उदयगिरी में 3.5 डिग्री रेकर्ड होता बेले फुलबाणी में 6 डिग्री रही से भली भुवनेश्वर में रातिर तापमात्रा 14 डिग्री और कटक में 14.8 डिग्री रही एथिसह समग्र उपकूल समेत संलग्न अंचल गुड़िक हालकरू मध्यम धरणर कुहुड़ी पड़िबो बोली पानीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछि। आउ सेपटे आसुछि लघुचाप राज्य में होईपारे प्रबल वर्षा एने सूचना देला पानीपाग विभाग सेपटे फेब्रुआरी मध्यभागरू बढ़िबो खरा बढ़िबो ताती घरू बाहरिबा मना।